અમૃત ભારત સ્ટેશન યોજના અંતર્ગત ઓખા ખાતે નવનિયુક્ત થયેલ રેલવે સ્ટેશનનું લોકાર્પણ કરવામાં આવ્યું અમૃત ભારત સ્ટેશન યોજના અંતર્ગત પશ્ચિમ રેલવે દ્વારા એક ચોવીસ રેલવે સ્ટેશનના પુનઃવિકાસની એક મહત્વકાંક્ષી યોજના શરૂ કરી છે જેમાં લક્ષ્ય આધુનિક સુવિધાઓ પૂરી પાડવાનો છે ગુજરાત આ પહેલા મહત્વપૂર્ણ ભૂમિકા ભજવે છે જ્યારે સિત્યાસી સ્ટેશને પુનઃવિકાસ માટે ઓળખવામાં આવ્યા છે જે રાષ્ટ્રીય રેલવે નેટવર્કમાં રાજ્યના વ્યવહાત્મક મહત્વને પ્રતિબંધિત કરે છે જ્યારે આ યોજના અંતર્ગત આજરોજ દેવભૂમિ દ્વારકાના મીઠાપુર સ્ટેશને પણ અત્યાધુનિક તથા ડિજિટલ સુવિધાઓથી સજ્જ કરવામાં આવ્યા છે જેમાં સ્ટેશનની અંદર ઠંડા પાણીની વ્યવસ્થા શૌચાલયની વ્યવસ્થા વેઇટિંગ રૂમ એરિયા તથા ફ્રી વાઇફાઇ જેવી અનેક સુવિધાઓથી આ સ્ટેશનને સજ્જ કરવામાં આવ્યો છે જ્યારે આ સમગ્ર કાર્યક્રમનું આયોજન આજરોજ બીકાનેરથી નરેન્દ્રભાઈ મોદી દ્વારા વર્ચ્યુઅલ રીતે ઓપનિંગ કરવામાં આવ્યું હતું અને આ સમગ્ર સુવિધાઓને મુસાફરો માટે ખુલ્લી મૂકવામાં આવી હતી જ્યારે આ સમગ્ર સ્ટેશનની અંદર સાત પોઈન્ટ પાંચ કરોડના ખર્ચે સ્ટેશનનું નવું નિર્માણ કરવામાં આવ્યું હતું जयग्र कार्यक्रम खूबज मोटी संख्या जे में लोगों उपस्थित रहा था एक डामोर सीनियर डिविजनल मटेरियल मैनेजर राजकोट आज यहाँ पर मिठापुर में उपस्थित रहा ये अमृत भारत स्टेशन के उद्घाटन के उपलक्ष में पूरा कार्यक्रम अच्छी तरह से यहाँ पे संपन्न हुआ करीबन 1500 लोगों ने यहाँ पे हिस्सा लिया और ये गार्डन का साक्षी बने कार्यक्रम बहुत बढ़िया रहा सर कैसे सुविधा लगाई गई है जो ये स्टेशन को न्यू सुविधाएँ दे गई है यहाँ पे जैसे प्लेटफॉर्म का लंबाई बढ़ाया फिर जो वेटिंग रूम है वो पूरा नया बनाया गया और उसमें फर्नीचर बिल्कुल एकदम अच्छी क्वालिटी का बनाया गया और इन आउट का पैसेज दोनों इन और आउट दोनों का अच्छी तरह से बनाया गया दिव्यांगजनों के लिए भी अच्छी सुविधा यहाँ पे टॉयलेट वॉयलेट की सुविधा उपलब्ध करवाई गई है इस तरह के लगभग पाँच करोड़ के लक्ष्य लागत से ये स्टेशन का रिनोवेशन हुआ है मेरा नाम इर्नेन्दु आर्य है मैं राजकोट मंडल में सीनियर डी राजकोट के पद पर कार्यरत हूँ आज हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी के द्वारा पूरे भारत में 103 रेलवे स्टेशनों का उद्घाटन किया गया है और यह उद्घाटन अमृत भारत योजना स्टेशन योजना के तहत किया गया कार्य है और उसमें से ओखा एक हमारा स्टेशन है ओखा स्टेशन पे टोटल कुल मिला के सात करोड़ रुपए का खर्च लागत लगा है जो यहाँ पे अमृत भारत स्टेशन की योजना के तहत अलग अलग कार्य किए गए हैं जिसमें से एक जिसमें से कुछ कार्य हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा एक कार्य है जो एंट्री और एग्जिट के डबल अलग अलग एंट्री और एग्जिट का प्रोविज़न किया गया है सीसीटीवी से लेस पूरा स्टेशन है एट द सेम टाइम हमारे यात्रियों के लिए नई सुविधाएँ उपलब्ध की गई हैं जो पहले थी उसको पूरा नया किया गया है वेटिंग रूम मॉड्यूलर uh, टॉयलेट पूरा स्टेशन जो है वो दिव्यांगजनों के लिए एक सहूलियत प्रोवाइड करने के लिए हमारा प्रयास यहाँ पे लिफ्ट का भी एक प्रोविज़न किया गया है कोटा स्टेशन को और हमारा प्रयास ये है कि हमारी जो हमारे जो पैसेंजर्स हैं उनको सहूलियत मिले उससे ज़्यादा हमारा कोई आ, बड़ा कार्य नहीं है और तो यह उत्तम कार्य के लिए मैं प्रधानमंत्री जी का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ ललित सिंगड़िया दिव्यांग न्यूज़ मीठापुर देवभूमि द्वारका